सिवियर हाइपरटेंशन केसेस में क्या होता है, कभी कभी ऐसा होता है कि अराउंड 240 mmHg, फॉर एग्जांपल अराउंड 240 mmHg पे साउंड अपीयर होना स्टार्ट होता है, ठीक है। लेकिन कुछ mmHg के नीचे ही अराउंड 20 to 40 mmHg ट्रैवल करने के बाद साउंड डिसअपीयर हो जाता है फिर से। और ज़्यादा अगर डिफ्लेट करते हैं तो साउंड एक पॉइंट पे फिर से अपीयर होगा और डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर तक फिर से डिसअपीयर हो जाएगा। तो ऐसे कंडीशन में क्या होता है, ये जो पॉइंट है साउंड डिसअपीयर होने से साउंड रीअपीयर होने तक का ये जो पॉइंट है, इसे बोलते हैं ऑस्कल्टेटरी गैप। इसका क्या सिग्निफिकेंस है, ऑस्कल्टेटरी गैप का कोज आज तक नहीं पता कि क्या कोज है इसका सिवियर हाइपरटेंशन केसेस में, बट दिस टेम्परेरी डिसअपीयरेंस इज कॉल्ड ऑस्कल्टेटरी गैप। अब अगर ऑस्कल्टेटरी गैप होगा तो कभी कभी हम मिसरीड कर सकते हैं ब्लड प्रेशर को। फॉर एग्जांपल मैंने 190 तक इन्फ्लेट किया तो हमें साउंड अपीयर होगा 180 तक, तो मैं सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर 180 को मान लूंगी, है ना, और डायस्टोलिक होगा हमारा 90।